हेलो फ्रेंड्स, आज देखिए ये क्या आया है हमारे यहाँ। वेलकम टू माय न्यू बर्ड्स वाइट जावाज। हेलो फ्रेंड्स, यू कैन सी हियर व्हाट वी ब्रिंग टुडे। आज आई हैं वाइट जावा, 14 पेयर्स हैं ये, और ये आज हमारी बर्ड फार्म पर आए हैं। ये आ गए हमारे 14 पेयर, ये आ चुके हैं, ये आ चुके हैं। वेलकम टू माय बर्ड फार्म। देखिए ये वाइट जावाज, ये देखिए वाइट जावाज। दिस इज माय वाइट जावा, दीज ऑल एडल्ट्स।